तो भैया एक इम्पॉर्टेंट बात आप लोगों को ये बतानी है कि जब भी आप लोग हाईवे पर चलें और बारिश हो तो कभी भी आप लोग ऐसे अपना जो पार्किंग लाइट है उसको ना जलाएं। उससे अच्छा है इसको हैज़ार्ड लाइट बोलते हैं। उससे अच्छा है कि आप अपनी हेडलाइट या फिर जो पार्किंग लाइट है उसको ऑन कर दें, क्योंकि ये तब जलाई जाती है लाइट जब आपकी गाड़ी स्टेबल हो। अगर कोई आपकी गाड़ी पीछे चल रही है तो उसको लगेगा आपकी गाड़ी स्टेबल है, जिससे दुर्घटना होने के पूरे चांसेस होते हैं। तो जब आपकी गाड़ी खड़ी रहे तभी इस लाइट का प्रयोग करें।